ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਸੁਖਮਨੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸਤਵਿੰਦਰ ਪਾਟੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਰੈਗੂਲੇਟਡ ਐਂਡ ਲਾਇਸੈਂਸ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਦੋ ਨਹੀਂ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਜੀ ਹਾਂ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਪੀ ਐਨ ਪੀ ਡਰਾਅ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹਾਂ ਸੋ ਤਿੰਨ ਪੀ ਐਨ ਪੀ ਡਰਾਅ ਹੋਏ ਨੇ ਫਸਟ ਵੀਕ ਆਫ ਮਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨੇ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚੈਨਲ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਨਿਊਜ਼ ਟਿਪਸ ਟ੍ਰਿਕਸ ਅਪਡੇਟਸ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇ ਆ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਏ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡਸ ਔਰ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋ ਸਕੇ ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨਾ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਉਹ ਅੱਜ ਬਣਾ ਲਾਂਗੇ ਕੱਲ੍ਹ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਬਣਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਡਰਾਅ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦਾ ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਹੈ ਪੀ ਐਨ ਪੀ ਦੇ ਡਰਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇ ਆ ਸੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਹੈਗਾ 3 ਪੀ ਐਨ ਪੀ ਡਰਾਅਸ ਇਨ ਫਸਟ ਵੀਕ ਆਫ ਮੇ ਸੋ ਤਿੰਨ ਪੀ ਐਨ ਪੀ ਡਰਾਅ ਹੋਏ ਨੇ ਸੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਤਿੰਨ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਵਾਂ ਐਸ ਐਨ ਆਈ ਪੀ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਸਾਡੀ ਜੀ ਫਾਈਲ ਲਾ ਦਿਓ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਐਸ ਐਨ ਆਈ ਪੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸੋ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਲਈਏ ਕਿ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਕੈਟੇਗਰੀ ਸਮਝ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਡਰਾਅ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਵੀ ਸਹੀ ਸਮਝ ਆਏਗਾ ਸੋ ਪਹਿਲੇ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀਆਂ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਅਗਰ ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦੇਖੀਆਂ ਜਾਣ ਤਾਂ ਚਾਰ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਚਾਰ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਪਹਿਲੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਕਿੱਲਡ ਵਰਕਰ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦੂਜੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਵਰਕ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕੈਟੇਗਰੀ ਤੀਜੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਫਾਰਮ ਓਨਰ ਐਂਡ ਓਪਰੇਟਰ ਕੈਟੇਗਰੀ ਔਰ ਚੌਥੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਐਂਟਰਪ੍ਰੀਨਿਓਰ ਕੈਟੇਗਰੀ ਇਹ ਚਾਰ ਮੋਟੀਆਂ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਨੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸਬ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਵੀ ਨੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਸਾਡੀ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਫਾਈਲ ਲਾ ਦਿਓ ਐਸ ਐਨ ਆਈ ਪੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਟ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਕੇਜ ਹੈਗਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੂਟੇਬਲ ਹੈ ਉਹ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਫਾਈਲ ਲਗਾਉਣੀ ਹੈਗੀ ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਈ ਗੱਲ ਜੀ ਇਹ ਚਾਰ ਬਰੋਡ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਨੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਕਿੱਲਡ ਵਰਕਰ ਕੈਟੇਗਰੀ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਜੋ ਨਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈਗਾ ਜੀ ਟੈਕ ਟੈਲੈਂਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹ ਟੈਕ ਟੈਲੈਂਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੰਪਲੀਟ ਵੀਡੀਓ ਹੈਗਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਲਿੰਕ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ 'ਚ ਪਾ ਦਿਆਂਗਾ ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ ਨੇ ਟੈਕ ਨੂੰ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਬੀ ਸੀ ਹੈਗਾ ਬੀ ਸੀ ਦਾ ਟੈਕ ਪਾਇਲਟ ਸੀ ਉਹ ਪਾਇਲਟ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਓਨਟੈਰੀਓ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਐਲਬਰਟਾ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਕੋਲ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਪਲੀਜ਼ ਟੈਕ ਟੈਲੈਂਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋ ਇਸੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਦੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਔਨਲਾਈਨ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਪਾਸਵਰਡ ਯੂਜ਼ਰ ਆਈ ਡੀ ਔਰ ਪਾਸਵਰਡ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਡਿਟੇਲਸ ਸਾਰੀਆਂ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਟਰਸਟ ਕਰਨਾ ਕਿ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇੰਟਰਸਟਿਡ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਐਸ ਆਈ ਐਨ ਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਡਰਾਅ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੱਸਣਾ ਵਾਂ ਕਿ ਡਰਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਡਰਾਅ ਹੋਇਆ ਜੀ 5 ਮਈ ਨੂੰ ਸੋ 5 ਮਈ ਨੂੰ ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦੋ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਡਰਾਅ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਸਸਕੈਚੂਐਨ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਡਰਾਅ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਔਰ ਦੂਜਾ ਹੋਇਆ ਜੀ ਓਕੂਪੇਸ਼ਨਸ ਇਨ ਡਿਮਾਂਡ ਇਹ ਦੋ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰਾਅ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਕੋਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਸਕੋਰ 85 ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ
तुसी सोच रहे होगे सीआरएस स्कोर 85 है, बिल्कुल नहीं, इस सीआरएस स्कोर नहीं है, यह स्कोर हैगा इन्हों का अपना। मैं तुम दसिया है कि हर प्रोविंस को अपनी एक मैट्रिक्स हैगी है, मैनिटोबा को वक्री मैट्रिक्स है, ओंटेरियो को वक्री मैट्रिक्स है, ऐसे तरह ही सस्कैचुअन एक मैट्रिक्स यूज करता है। ओएसिस इन्हों का टूल हैगा, ओएसिस टूल यूज करते हैं, उस टूल के अंदर तुम इन्हें एक मैट्रिक्स है जिसके अंदर इन्हों की स्कोर कार्ड आता है, तुहाडे डिफरेंट कैटेगरीज लैंगुएज न थोड़ी एजुकेशन नू, वर्क एक्सपीरियंस नू देख के स्कोर कार्ड निकलता है। सो ए सी आर एस स्कोर नहीं है। जिहड़े कैंडीडेट टोटल इन्होंने इस बारी बुलाए ने मई 5 नू, यह टोटल जोड़ के बंदे ने जी 197 कैंडीडेट्स, 197 कैंडीडेट्स इन्होंने सस्कैचुअन ने बुलाए ने। हुण इत्थे एक्सप्रेस एंट्री जिहड़ा हैगा, मैं प्लीज़ इत्थे बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दे के प्लीज़ इहनू सुनो, इहदे विच की हो रहा है। एक्सप्रेस एंट्री दे विच कई लोग ऐसे ने सोचते हैं हाँ प्रोफाइल बनावांगे नहीं बनावांगे। हुण तुसी देखो कि एक्सप्रेस एंट्री सस्कैचुअन वाली है, उन्होंने 106 लोग बुलाए ने, 106 लोग बुलाए ने, और ये 106 लोग कौन ने? यह ने जिन्हों का फैडरल एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल हैगा सी। सो एक बार मैं तुम्हें यदि एलीजिबिलिटी रिक्वायरमेंट भी दिखा देना वा, एस आई एन पी दी एलीजिबिलिटी रिक्वायरमेंट की है एक्सप्रेस एंट्री वास्ते, वो देख लो प्लीज़। सो एक चीज़ हैगी है कि ये फ्री नहीं हुंदा, तुसी फैडरल दे विच एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल बनाते हो, राइट, यू डोंट हैव टू पे टू गवर्नमेंट, तुसी गवर्नमेंट नूं कुछ नहीं पे करते, सिर्फ प्रोफाइल बनाते हो। जो तुहाडा आई टी ए आता उस तो बाद तुसी अगले पे करना पे आउट करना हुंदा है, ये तुसी प्रोफाइल बनानी हैगी है, और नॉन रिफंडेबल जो तुसी एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट करते हो तो गवर्नमेंट नूं $350 $350 तुसी एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट के टाइम पर देने होंगे ने। और बहुत सारे PNP प्रोग्राम्स ने जिदे विच तुसी गवर्नमेंट नूं एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट करते हो तो उस वक्त पेमेंट भी करते हो, नंबर आए ना आए उस वक्त की गल नहीं हैगी, प्रोफाइल बनाना है, प्रोफाइल बनाने दे नाल ही तुसी। हुण इत्थे जिहड़ी गल हैगी है टू बी एलीजिबल टू बी एक्सैप्टेड इन टू दिस, सब तो पहला तुसी IRCC दे विच तुहाडा फैडरल दे विच एक्सप्रेस एंट्री का प्रोफाइल होना लाजमी है, रिक्वायर्ड है, राइट। उस तो बाद तुसी इन्हां दी एक्सप्रेस एंट्री दे विच तुसी अप्लाई कर सकते हो विद अ फी ऑफ $350। सो अगर इन्हां दी एलीजिबिलिटी रिक्वायरमेंट देखी जाए तो एलीजिबिलिटी रिक्वायरमेंट कुछ इस तरीके नाल है कि एक्सप्रेस एंट्री की प्रोफाइल चाहिए है, जी हाँ चाहिए, यस रिक्वायर्ड। कनैक्शन टू प्रोविंस, कनैक्शन टू प्रोविंस की कोई खास लोड़ नहीं है, राइट, क्योंकि तुसी बाहरों आ रहे हो, राइट, थोड़ा कोई कनैक्शन नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं, नॉट रिक्वायर्ड। जॉब ऑफर है, तुसी बाहरों आ रहे हो, जॉब ऑफर तुहाडे कोल नहीं हैगी, कोई गल नहीं, क्योंकि एक्सप्रेस एंट्री की तरह है, राइट। सो लैंगुएज प्रोफिशंसी जिहड़ी हैगी है सेम होनी चाहिए एज पर एक्सप्रेस एंट्री। वर्क एक्सपीरियंस 1 साल का होना चाहिए, नॉक AO या B दे विच, राइट, उइयो 3 OAB नॉक दे विच होना चाहिए। इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है नहीं रिक्वायर्ड है, क्योंकि ये एक्सप्रेस एंट्री है, ये कोई इन्वेस्टमेंट या एंटरप्रेन्योर कैटेगरी नहीं हैगी। सो ये मोटे तौर पर रिक्वायरमेंट्स है, मैं ज़्यादा डिटेल नहीं जा सकता, बट फॉर श्योर मैं तुम्हें इन्नी कोई इन्फॉर्मेशन जरूर शेयर कर सकना कि ये SINP दियाँ एक्सप्रेस एंट्री की कैटेगरी एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स हैं। सो ये हो गई गल सस्कैचुअन की, शुरू करने हैं BC PNP। सो ये दूजा ड्रॉ होया सेम मई के फस्ट वीक के विच, BC बिल्कुल रेगूलरली ड्रॉ कटता है, कुछ एक प्रोविंसेस ने जिहड़े बहुत रेगूलरली ड्रॉ करते हैं, जिमें कि ओंटेरियो, जिमें कि BC, जिमें कि मैनिटोबा, राइट। कुछ छोटे प्रोविंसेस ने प्रिंस एडवर्ड आइलैंड तक उन्होंने अपनी स्केड्यूल बना रखी है। सो इस तरह ड्रॉ ये उन्होंने प्रोविंसेस ने जो रेगूलरली ड्रॉ करते रहते हैं। सो BC का PNP ड्रॉ होया, देखने कि होया PNP ड्रॉ के। सो ड्रॉ कद होया जी, मई 3 नूं ड्रॉ होया है। सो बेसिकली देखा जाए तो ये दो पार्ट के ड्रॉ होया, सो दो पार्ट के ड्रॉ होया, एक ड्रॉ होया होया मई 3 नूं ही है, लेकिन दो पार्ट होया है, एक पार्ट जिहड़ा है वो जनरल कैटेगरी वास्ते है तो एक टारगेटेड है। सो जनरल कैटेगरी के 141 लोग बुलाए गए ने, राइट, और जेडे टारगेटेड कैटेगरी है उहदे विच जिहड़ा है 41 लोग बुलाए गए ने। सो की हैगा डिटेल अगे चल के एनालिसिस भी देखने हैं। सो ये सिचुएशन हैगी है, उस तो बाद अगे ये जिहड़ा है जी ये टारगेटेड कैटेगरी है, राइट, टारगेटेड कैटेगरी के ये लोग बुलाए गए ने। अगे अगर असी एनालिसिस देख लीए इन्हों का, एनालिसिस है जी ड्रॉ मई 3 नूं होया है,
182 कैंडीडेट्स नू इनवाइट किया गया है। सो मैं तुम दस्या कि दो पार्ट के ड्रॉ है, ड्रॉ जरा 141 जड़े ने जनरल ड्रॉ है। अच्छा जनरल ड्रॉ के मैं तुम्हें पहले ही दस चुका वा कि टैक इनकलूडिड होंगे, एक्सकलूडिड नहीं होंगे। सो इनकलूडिड है अगर कोई टैक प्रोफेसन वाला वो भी जनरल कैटेगरी दे। बीसी वैसे टैक का स्पैशलाइज ड्रॉ भी कटदा है, लेकिन यह जनरल ड्रॉ के भी टैक इनकलूडिड होंगे। सो दैट इज़ द प्रियोरिटी जिन्ना कि यह टैक टैक के उत्ते प्रियोरिटी देंगे ने, इस तो उस चीज़ का अंदाजा भी लग जाता है। अगे गल करने जी जो दूजा ड्रॉ होया है वो 41 लोगों को बुलाया गया, वो टारगेटेड है। सो एक जनरल ड्रॉ, एक टारगेटेड, सेम डे नू होए ने, मई 3 नू, राइट। टोटल 182 कैंडिडेट ने। अगे हुण जिहड़ा टारगेटेड कैटेगरी है वह बड़ी इंपॉर्टेंट है समझण वाली। सो टारगेटेड कैटेगरी दे विच की होया जी, 28 लोगों नू बुलाया गया। और मैं हर वारी यह तुहानू दसना वा कि अर्ली चाइल्डहुड एजुकेटर्स जिन्हों ECE किया जाता है, 4214 कोड है, 4214, राइट। इदी बहुत रिक्वायरमेंट है BC दे विच, और बाकी प्रोविंसेस दे विच भी इदी रिक्वायरमेंट वक्त तो वक्त आ रही है, क्योंकि छोटे बच्चे जो 0-5 ईयरस ने उन्होंने मैनेज करने वास्ते अगर वो चाइल्ड केयर जाते हैं ECE की रिक्वायरमेंट होती है। सो ये चाइल्ड केयर कैटेगरी की गल हैगी है। हैल्थ केयर वर्करस हमेशा ही हर वार ड्रॉच फिगर करते हैं, इस बार भी आए हैं, नो हैल्थ केयर इनवाइट किया गया है। और एक होर कैटेगरी है जो मैं पहले भी कई बार दसिया तुम्हें, वैटनरी डॉक्टर्स एंड एनिमल टैक्नीशियंस, राइट। सो उन्होंने वास्ते 3114 कोड हैगा और 3213 कोड हैगा। इन्होंने भी हर वारी चाहे थोड़े लोग बुलाते हैं, लेकिन एवरी ड्रॉ के इन्हों का नंबर जरूर आता है। सो अगर तुम इस कैटेगरी बिलोंग करते हो, वेरी गुड चांस टू गैट थ्रू। सो हूँ एक क्विक स्नैपशॉट देख लें कि 2022 के BC दे विच होया की है। 2022 दे विच अगर असी टोटल देखिए तो 5वां महीना चल रहा है, और हूँ तक मई का पहला ड्रॉ है BC का, तो टोटल हूँ तक अगर देखा जाए तो BC 3131 लोगों को बुला चुका है। सो ये थोड़े सामने नंबर सारे है, मोस्ट ऑफ द ड्रॉज मैं थोड़े सारे शेयर किए हुए हैं। हूँ अगे चलने तो BC तो बाद हम अगे चलने तीजे ड्रॉ वाल, विच इज़ मैनीटोबा। सो मैनीटोबा का भी PNP ड्रॉ होया है। मैनीटोबा का PNP ड्रॉ जोड़ा होया है वो बारे अगर गल करिए तो कुछ इस तरीके की यदि पिक्चर हैगी है जो मैं गवर्नमेंट वैबसाइट तो लिखी हैगी है। सो यदा ही एनालिसिस अगे थोड़े न शेयर करने। सो इस एनालिसिस के भी जी चीज़ हैगी है वह हैगा है कि सब तो पहला मई 5 में ड्रॉ होया है, और 249 जेडे स्किल्ड वर्कर्स इन मैनीटोबा बुलाए गए हैं, 34 जड़े ने स्किल्ड वर्कर ओवरसीज बुलाए गए हैं, और 32 इंटरनेशनल एजुकेशन स्ट्रीम तो बुलाए गए हैं। टोटल 315 लोगों को लैटर ऑफ एडवाइस टू अपलाई। ये ITI है, नाम वक्रा वक्रा है, सो प्लीज़ कन्फ्यूज नहीं करना। लैटर ऑफ एडवाइस टू अपलाई LAA इज सेम जस्ट लाइक ITA, कुछ भी फर्क नहीं है। 315 के ध्यान देने वाली गल है, 315 देखो इतने गवर्नमेंट की इनफॉर्मेशन है, 48 लोग वो सी जिन्हों की एक्सप्रेस एंट्री के प्रोफाइल सी। सो उन्होंने एक्सप्रेस एंट्री की प्रोफाइल सी, उन्होंने को वैलिड जॉब सीकर ID सी, जॉब वैलिडेशन कोड सी, और एक्सप्रेस एंट्री का ID सी। ये कितना इंपॉर्टेंट पता लगता है कि देखो एक्सप्रेस एंट्री की रिक्वायरमेंट BC च भी तुसी देखिया कि BC दे विच भी इहो होया है कि जिन्हों लोगों के एक्सप्रेस एंट्री का प्रोफाइल बनया उन्होंने पिक किया गया, प्रियोरिटी दिती गई है। सेम केस होया है Saskatchewan, सेम केस तुसी इत्थे मैनीटोबा च भी देख रहे हो। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि तुसी अगर क्वालीफाई करते हो तो सोचो नहीं, प्लीज़ सोचो नहीं, एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल बनाओ। और तुहाडे कोल नहीं बनती, यू नो, टेक द हेल्प ऑफ एक्सपर्ट। तुहानू नहीं समझ आ रहा, यू कैन कॉल आवर ऑफिस, वी कैन गैट यू थ्रू। एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल बनाओ ताकि तुहाडा नंबर अगर फैडरल दे एक्सप्रेस एंट्री ना आए तो घट तो घट किसी PNP आए। अगर तुसी लाइन च खड़े नहीं होवोगे तुहाडा नंबर कदी नहीं आएगा। सो प्लीज़ अगर तुम चाहते हो कि तुहाडा नंबर किसी जगह पर आए तो प्लीज़ लाइन च खड़े हो, इमीजिएटली प्रोफाइल बनाओ अगर तुम क्वालीफाई करते हो। तो सो इस चीज़ की अगे अगर हुण तक दा ड्रॉ देख लिते जाण, 2022 दे विच स्नैपशॉट देख लिती जाए कि की होया। सो मई का यह पहला ड्रॉ सी, लास्ट दे विच तुसी देख रहे हो, इस विच 315 लोगों को बुलाया गया। हुण तक मैनीटोबा भी
2568 लोगों भुला चुका। सो इस तुहाडे सामने सारा एनालिसिस है, इंपोर्टेंस ऑफ एक्सप्रेस एंट्री मैं तुहाडे नाल बहुत शेयर की हैगी है। एंड कोई और इनफॉरमेशन तुहानू किसी ड्रॉ बारे, कैनेडियन वीजा, इमीग्रेशन या प्रोसेस बारे चाहिए है, यू कैन कॉल आवर ऑफिस। साडा ऑफिस ब्रैम्पटन दे विच हैगा। एड्रैस, फोन नंबर्स, इनफॉरमेशन तुहाडे नाल इत्थे शेयर की गई है। सो वंस अगेन, जे तुसीं चैनल हुण तक नहीं सबसक्राइब किया तो प्लीज़ चैनल जरूर सबसक्राइब करो। एंड ये सानू मोटिवेशन मिलती हैगी, एनकरेजमेंट मिलता है कि असी थोड़े वास्ते अच्छे तो अच्छे वीडियोज और इनफॉरमेशन लैके आईए। वंस अगेन, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। थैंक्स।